And these are cardiac monitors, sir. Here you can see all the vital parameters of this meter measurements are there, sir. And it is from the Jaguar company, the latest one, which we are getting in the other pyramids. And for the paramedical, we have sent, sir, some pediatric nurses to the Cherry Hill Institute. Sir. Total, we have sent. This should also require inauguration of 90 bedded oxygen facilities with pediatric ICU ward and the launch of immunity boosting program for children below 18 years of age के लिए उपस्थित हुए हैं। तो मैं ज्यादा समय न लेते हुए डायरेक्टर हेल्थ सर्विस डॉक्टर फुनसुक अमचुक जी से निवेदन करती हूँ सर आप वेलकम स्पीच के लिए मन I also welcome you today on this inauguration of 70 oxygen bedding facilities, including 10 general ICU and 10 pediatric ICU ward. This was just completed within a stipulated time of 2 months, maximum 2 months. We were given the target time of 15th August by the Honorable Prime Minister Office, and it was just completed on 14th of August. And the supporting oxygen plant. The supporting oxygen plant of five independent five-day facing the brunt of the second wave of COVID. We were doing our best to provide the treatment to the people whom we had admitted in the hospital, in the COVID care centers, or whether in the isolation facilities. But at the same time, we were also planning under your inspiring leadership for future. And then started coming the reports that this could be only a third phase, second phase, and a third wave of COVID might strike us in future. This was the opinion of certain experts who had seen the behavior, how the first wave and the second wave progressed. So at the same moment, you gave us direction that we must plan for future. We are located at geographically a very remote location. We remain disconnected for around 6 months in a year. We do not have any tertiary care facility like medical college or any super specialty hospital. So we will have to do with whatever we have here itself. And so we have to be self-sufficient. And the earlier we do it, the better it will be. Firstly, my congratulations to all of you on this 75th anniversary of the independence. Today has been chosen perhaps because this is the day to pay respects, to compliment the entire medical fraternity, whether it is the doctors, whether it is nurses, whether it is safai karmchari, whether it is an oxygen plant operator, anybody, everybody in the maternal fraternity here, as also those who are working outside. For example, the Anganwadi workers or the ANMs, ASHA workers, who have all contributed to handling of this COVID. Today, we have made some additions to our capability to handle COVID. That includes a new oxygen plant. I may say that pre-COVID, Ladakh had the capacity of 1,000 liters per minute, both Leh and Kargil put together. There was nothing else. As of today, our installed capacity is 2,800 liters per minute, almost tripling of the capacity. Insofar as beds are concerned, this has already been brought out. We have tried to augment our capacity. I think it is almost more than doubled already. So, on the infrastructure side, whether it is in SNM hospital or in Kargil or in outlying areas like Zanskar, Nubra, Dras, maybe we'll add some more outlying areas to the same effort so that our capacity to handle the oxygen requirement
in hospitals as well as in outlying areas is augmented as much as possible. We must thank the Government of India that they have helped in everything, whether it is availability of simple thing like protective equipments, medicines, whether it is vaccination. Unlike many parts of the country, Ladakh never faced a situation where vaccination could not proceed because vaccines were not available. We managed to reach a landmark, the first in the country, to vaccinate the entire population. And we are also on way to becoming the first state or UT which would have 100% vaccination of both first and second doses. Now this is a very major achievement by the medical fraternity here. It is not administration, it is not anybody. It is the medical, the doctors, the paramedics, the entire team which has worked wonders and achieved this. I must thank you, I must compliment you, I must appreciate you for whatever you have done. The same thing holds for tests. Till today, all of you put together, you have done about 4.6 lakh tests. Now, that is more than the entire population of Ladakh. But we have managed to do that, and I would venture to say that it is the high level of testing in Ladakh which has protected Ladakh. This is extremely important. Of course, as I said earlier in the day, the credit for entire thing also goes to the entire population of Ladakh, all the religious organizations, all the elected bodies. Without everybody's collective effort, it is simply not possible. Therefore, for handling corona in particular, for improving the infrastructure in a record time, our thanks, our appreciation, our respects to the medical fraternity. सबसे पहले आप सबको एक बार फिर से 75वीं स्वतंत्र दिवस के उपलक्ष्य पे अभिनंदन के साथ बधाई और शुभकामनाएं देता हूँ और साथ ही साथ मैं भारत सरकार माननीय नरेंद्र मोदी जी जो हमारा प्राइम मिनिस्टर है सबसे लोकप्रिय और डायनेमिक उनकी लीडरशिप में जो केंद्र सरकार ने पूरे देश में कोविड जो संक्रमण से देश को बचाने का जो महत्वपूर्ण काम किया पिछले दो साल से पूरे लद्दाख वासियों की ओर से आभार व्यक्त करना चाहूँगा और साथ ही साथ विशेष रूप से धन्यवाद देना चाहूँगा जितना इस कोविड काल में केंद्र सरकार की ओर से लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश को जितना सपोर्ट हमने एक्सपेक्ट किया था उससे ज़्यादा सपोर्ट हमें केंद्र सरकार की ओर से मिला। ये इस बात का आश्वासन करते हैं कि लद्दाख केवल बॉर्डर सिक्योरिटी ही नहीं, एक्सटर्नल सिक्योरिटी ही नहीं, बल्कि जो इंटरनल सिक्योरिटी, चाहे वो लॉ एंड ऑर्डर के हो या सामाजिक व्यवस्था में हो या खासकर हेल्थ में जो है विशेष रूप से जो ध्यान दे रहा है, ये हम सब में एक सुनिश्चित करने वाला काम है। और आज के इस उपलक्ष्य पे मैं माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब को और यूटी प्रशासन के सभी टीम को मैं धन्यवाद देता हूँ और विशेष रूप से लद्दाख ऑटोनॉमस डेवलपमेंट काउंसिल ले को धन्यवाद देता हूँ। अब सबके मेहनत से आज लद्दाख में बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो कभी लद्दाख वालों ने सपने भी नहीं देखा होगा, नहीं सोचा होगा, ऐसे बहुत सारे जो अनगिनत काम आज लद्दाख में हो रहा है, होने जा रहा है, और उन सब अगर गिनते रहूं तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। निम हॉस्पिटल में जो माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब के शुभ हाथों से जो लोकार्पण हुआ, 90 बेडेड ऑक्सीजन फैसिलिटी,
विथ पेडियाट्रिक जो आईसीयू वार्ड है, और साथ ही साथ यहाँ पे जो इम्यून जो बूस्टिंग वाला काम जो बिलो 18 के लिए, जो कि पूरे देश में नहीं हो रहा है, केवल लद्दाख से शुरू हो रहा है, तो इसके लिए मैं आप सबको हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, बधाई देता हूँ लद्दाख वासियों को। क्योंकि लोगों में एक चिंता इस बात की है कि भाई हमने अबोव 18 को तो वैक्सीनेट किया है, लेकिन बिलो 17 को क्या करना है, उसको लेके समाज में एक चिंता है। लेकिन आज इस स्टेप से ये सुनिश्चित करने का जो प्रयत्न हो रहा है कि किसी को चिंता होने के कोई आवश्यकता नहीं है, सब निश्चिंत रह सकता है, ऐसा संकेत देने का जो हमारा काम माननीय मोदी जी की लीडरशिप में यूटी प्रशासन लद्दाख ऑटोनोमस डेवलपमेंट काउंसिल यहाँ पे जो कर रहा है, मैं इसके लिए बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। अभी भी लद्दाख में बहुत सारे इश्यूज जो है पेंडिंग है। अगर मैं हेल्थ स्पेसिफिक कुछ मैं याद दिलाऊँ, चाहे वो डॉक्टर्स का NPA हो या CGHS का मसला हो या उसी तरह डेंटल सर्जन्स का एलोएंसिस की बात हो या SNM हॉस्पिटल, बाकी फ्रीफ्रियल में जितना भी हमारा हेल्थ इंस्टीट्यूशन है उसमें जो स्टाफ शॉर्टेज की बात हो, उसी तरह NHM वालों का जो वेज एनहेंसमेंट्स का जो बात हो, उसी तरह जो सफाई कर्मचारियों का जो वेज एनहेंसमेंट्स का बात हो, हॉस्पिटल और पेरिफेरियल एरियाज के जो एम्बुलेंस शॉर्टेज की बात हो, ऐसे बहुत सारे जो चीज़ें हैं, अभी उसमें हम सबको ध्यान देके टाइम पे इसको सुनिश्चित करने की जो आवश्यकता है। और मुझे पूरा यकीन ही नहीं बल्कि विश्वास है हमारे एडमिनिस्ट्रेशन पे, हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर महोदय के जो लीडरशिप पे, और केंद्र सरकार से तो आज तक हमें कोई सपोर्ट की कमी नहीं रहा, लेकिन इन सब के चलते ये सारा एक टाइम पे सुनिश्चित हो और लोग भी जो है काम करने में गर्व महसूस करें और कंफर्टेबल महसूस करें। तो इन्हें अपेक्षा के साथ साथ मैं एक बार फिर से माननीय LG साहब को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, और प्रशासन में जितने भी काम करते हुए आप सबको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, और यहाँ पे उपस्थित सभी लोगों को मैं धन्यवाद के साथ पूरे लद्दाख वासियों के लिए आज के इस उपलक्ष्य के बधाई देता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। 20 बेडेड ICU का जो इनॉग्रेशन हुआ है, उसके चलते भी सबसे पहले तो मेडिकल फैटर्निटी और लेके निवासियों को बहुत बहुत बधाई। SNM हॉस्पिटल और यहाँ के हेल्थ डिपार्टमेंट के जितना भी प्रशंसा करे उतना मेरे ख्याल से कम है, क्योंकि हम सभी जानते हैं बहुत शॉर्ट कमिंग्स के बावजूद जिस प्रकार से जिस चैलेंजेस के साथ इस हॉस्पिटल को चलाया है और हेल्थ सेक्टर को जो कंट्रीब्यूशन यहाँ के मेडिकल फैटर्निटी के लोगों ने दिया है वो काबिले तारीफ है। और इस प्रकार के जो नए चीज़ें अगर जब यहाँ पे बनता है तो जाहिर सी बात है इसके कारण जो है यहाँ के हमारे डॉक्टर्स और यहाँ के जितने भी जो पैरामेडिकल स्टाफ से उन सभी का मनोबल 100% बढ़ेगा, क्योंकि बीते हुए जो कोविड क्राइसिस में हम सभी ने देखा था कि जो हमें यहाँ पे स्पेशली जो है बेड के तो कुछ कमी नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी जो है बेड विद ऑक्सीजन फैसिलिटीज़ का जो है कमी ज़रूर महसूस किया था, और साथ ही साथ जो है ICU जो प्रॉपर जो ICU सेटअप होना चाहिए उसका भी कमी महसूस किया था, और स्पेशली जो है थर्ड वेव को लेके सभी का बहुत बड़ा कंसर्न था, क्योंकि जो है थर्ड वेव में सभी का यही एक्सपेक्टेड था कि ज़्यादातर बच्चों को लेके दिक्कतें आ सकते हैं, तो उसके कारण जो है यहाँ एक पीडियाट्रिक ICU का भी होना बहुत ज़रूरी था, लेकिन आज यहाँ उसका भी जो है इनॉग्रेशन हुआ है। मैं माननीय LG साहब, UT प्रशासन और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। स्वतंत्र दिवस पर
यहाँ पे उपस्थित सबों को हार्दिक शुभकामनाएं के साथ मैं बुलाना चाहूँगी मेडिकल सुपरिंटेंडेंट SNM हॉस्पिटल ले डॉक्टर नूरजी नांगमो जी को वर्ड ऑफ थैंक्स के लिए। मैम प्लीज आप मंच पे पधारिए। ऑन बिहाफ ऑफ द मेडिकल डिपार्टमेंट आई वुड लाइक टू थैंक ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री RK माथुर सर हु गेव हिज वाइटल टाइम फ्रॉम हिज बिजी स्केड्यूल टू ग्रेस दिस ओकेजन। सर योर ग्रेशियस प्रेजेंस इन आर हॉस्पिटल ऑन द ओकेजन ऑफ 75th इंडिपेंडेंस डे ऑफ इंडिया has boosted up the morale of our health workers. I would like to express my heartfelt gratitude to all the eminent guests present here today.